एक छोटे से भारतीय गांव में एक बुजुर्ग दादी अपनी जादुई गाय के साथ रहती है। यह गाय हर दिन ढेरों लीटर केले का रस देती है। दादी वह केले का रस बड़े जग से पीती है और कभी-कभी रस से भरे टब में नहाती भी है। एक दिन नहाते समय दादी रस में फिसलकर डूब जाती है और उसकी मृत्यु हो जाती है। दादी के शरीर के पास गाय बैठी है और बहुत जोर-जोर से रो रही है। उसकी आंखों से बड़े-बड़े आंसू निकल रहे हैं। गाय के हाथ में एक बड़ा बोर्ड है जिस पर लिखा है, किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।